अरे केला, तुम आज इतने बेधड़गे क्यों लग रहे हो? ओह, बहुत मजा किया। सेब, कम से कम मुझे हर बार चोट नहीं लगती जब कोई मुझे देखता है। चोट? इसे व्यक्तित्व कहते हैं। तुम अंदर से बस नर्म हो। नर्म? मैं तो स्थिर हूँ। लोग मुझे स्मूदी में पसंद करते हैं, तुम तो बस भराई हो। भराई? मैं तो पाई का सितारा हूँ। और याद रखो, एक सेब रोज डॉक्टर को दूर रखता है और एक केला रोज रखता है। खैर, मुझे स्वादिष्ट रखता है। चलो मान लेते हैं, हम दोनों ही स्वादिष्ट हैं।